नमस्कार दोस्तों, क्या आपको भी है कफ की समस्या? क्या आपके भी बलगम बनता है? अगर बलगम बनता है, अगर कफ बनता है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी होने वाली है। ऐसा क्या करूँगा मैं? कुछ नहीं करूँगा। मैं तो किचन में जाऊँगा और जो जड़ी बूटियाँ बनाई है वो आपके साथ, औषधि हैं जो आपके साथ शेयर करूँगा। अगर आपको कफ की ज़्यादा से ज़्यादा समस्या हो रही है सर्दी में, छोटा सा काम करना, कर लोगे तो बताऊँ आगे। देखो, जब कफ होता है उसमें हमारा जो थूक है, हमारा बलगम पीला पड़ने लगता है और ये सिम्टम्स होता है निमोनिया का, बच्चों में खासकर, जिसके दूरगामी परिणाम खराब होते हैं कि बच्चे को अस्थमा होने लगता है, साइनसाइटिस की प्रॉब्लम होने लग जाती है। तो ऐसे बहुत सारे डिसऑर्डर हैं जो रेस्पिरेटरी सिस्टम से होने लग जाते हैं। तो आपको करना है क्या काम? अब देखिए, सिंपल सी बात, टॉपिक पे आता हूँ। अगर कफ, बलगम, खांसी ज़्यादा है, कुछ मत करिए। आप 3 से 5 दिन तक अपने बच्चे को तरल पदार्थ पे रखिए। तरल पदार्थ का मतलब गुनगुना पानी उसको पिलाएं, उसको नारियल पानी पिलाएं, और जो भी पालक पनीर है तो इनके सूप्स उनको पिलाएं। अभी सर्दियां चल रही हैं, सेम गर्मियों में भी कर सकते हैं। तो इससे क्या होगा, जो उसका कफ है, जो उसकी थिकनेस है, वो कम हो जाएगी। नमस्कार दोस्तों, क्या आपको भी है कोई समस्या? क्या आपको चाहिए समाधान? तो इस चैनल को करें सब्सक्राइब, और इस चैनल के सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर दबाएं। धन्यवाद। और वो जल्दी जल्दी ठीक हो जाएगा, पहला पॉइंट। अब दूसरा क्या है? नींबू। नींबू में सुना ना, विम, आपके विम में नींबू है, आपके टूथब्रश में नींबू है। अब तो नींबू सब जगह आ रहा है। तो नींबू को, एक आधा नींबू एक गर्म गिलास पानी में निचोड़ें, सिप सिप करके पिए दिन में, जब आपको ज़्यादा कफ हो रहा है। वो आपको बहुत हेल्प करेगा। नींबू विटामिन सी उसमें बहुत ज़्यादा होता है, और खारापन है ना, उसका गुण है खारा। वो हमारे कफ को, हमारे जो फेफड़ों में चिपका रहता है, डायफ्राम के अंदर में या फूड पाइप के अंदर में, नॉस्ट्रल में, कहीं भी जहाँ पर है, वो उसको ख़त्म करता है। पॉइंट नंबर 3, नमक के पानी के गरगरारे के 3 बार तो मिनिमम करें, तो आपको बेनिफिट मिलेगा। कर लोगे इतना तो देखो, करोगे तो आगे बढ़ूँ मैं, नहीं करोगे तो नुकसान आपका है। कफ की समस्या ऐसे करते रहोगे, है ना, और फिर नाक को ऐसे रगड़ते रहोगे, बहुत गलत लगता है, सबके सामने करते हो आप। पॉइंट नंबर 4, सरसों का बीज होता है ना, छोटे छोटे सरसों के दाने, जिसका सरसों का तेल निकलता है, उन सरसों के बीज को 1 गिलास गुनगुने पानी में उबाल लें। हाँ, अब क्यों कह रहा हूँ मैं उसके अंदर में? क्योंकि सरसों के अंदर में होती है सल्फ़र। सल्फ़र का काम क्या होता है, धीरे धीरे उस कफ को रिलीज़ कर देती है। वो पानी भी थोड़ा थोड़ा करके पीना है, ठीक है। पॉइंट नंबर 5, अदरक तो होगा आपके घर के अंदर में। अदरक को 1 ड्रॉप ऑफ घी, उसमें छोटे छोटे पीस करें, फ्राई करें, डिब्बी में भर लें। ऑफिस जाते हैं, स्कूल जाते हैं, कॉलेज जाते हैं, हाउस वाइफ्स हैं, कॉल सेंटर्स हैं, वटेवर, घर से बाहर जाते हो, डिब्बी में रखो। 2-2 घंटे, 1-1 घंटे में वो पीस निकाला है अदरक का, उसे चूसो। एक और तरीका सुनिए, शहद होता है आपके घर में, शहद बहुत बढ़िया होता है। एंड वो शहद के अंदर में क्या होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी कुछ होता है, वो मतलब प्रतिरोधक होता है कफ का। तो शहद को अदरक के साथ मिला के आप ले सकते हो, शहद में काली मिर्च मिला के आप ले सकते हो, और ये कभी भी ले लो, घबराने की बात नहीं है। तो आपको जो कफ की समस्या है उससे निजात मिल जाएगी। अब देखो, करोगे तो फ़ायदा आपको होगा, मुझे तो होने वाला नहीं है। सो आई हम्बल रिक्वेस्ट, आप सब करें, ठीक है दोस्तों। प्रणाम, खुश रहिए, हैप्पी रहिए, एंड आई लव यू लॉट। आपको छोड़ूंगा नहीं मैं, स्वास्थ्य करके रहूँगा। जो जो मेरी वीडियो देखेगा, मैं प्रॉमिस करता हूँ, आपको बीमार नहीं होने दूँगा, आपको खुश रखूँगा। ये मेरा आपसे वादा है। आपके जीवन में जितना भी टेंशन हो, जितना भी स्ट्रेस हो, मैं ख़त्म कर दूँगा। धन्यवाद। प्रभु ने मुझे इसी काम के लिए भेजा है। हरिओम।